Yeah. Okay. Okay. Trust. छोड़िए. Okay. इस वीडियो में आप देखने वाले हैं कमर दर्द, गर्दन दर्द, साइटिका और पूरी बॉडी का एडजस्टमेंट जो कि परफॉर्म किया गया है बहुत ही ट्रेंड डॉक्टर के द्वारा। इस तकनीक से पुराने दर्द का इलाज किया जा सकता है जो कि बहुत ही इफेक्टिव है। पेन इस वाले पैर में ज़्यादा जा रहा है मैम. ये देखिए यहाँ पेन है कोई. यहाँ ऊपर ये वाला पेन है. ये वाला है. ये वाला पेन है. यहाँ बीच में टेल बोन में होता है. ये वाला. इस पैर को ऊपर उठाइए बिना नी बेंड किए. बिना नी बेंड किए. अब पेन बढ़ रहा है यहाँ या कम लग रहा है? नहीं फील हो रहा. ठीक है. ये वाला उठाइए. इसकी रेंज ज़्यादा है. बस मैम बस. अभी उठाइए ये वाला पैर. उठाइए उठाइए. 1 सेकेंड. ओके ग्रेट. ठीक है. अब वो उठाइए वापस. ग्रेट. ठीक है. थोड़ा सा मोबिलाइज कर लेते हैं आपकी मसल्स को. पैरास्पाइनल फेशिया इज टाइट. दिस IT band is tight. This is tight. रिलैक्स कीजिए. लूज कीजिए बिल्कुल मैम नेक को. रिलैक्स. आपको कुछ नहीं करना है. सांस लीजिए. छोड़िए. जस्ट रिलैक्स. बिल्कुल रिलैक्स कीजिए मैम. सांस लीजिए. छोड़िए. छोड़िए. सांस लीजिए. छोड़िए. सांस लीजिए. छोड़िए. सांस लीजिए. छोड़िए. सांस लीजिए. छोड़िए. करवट ले लीजिए. This side fascia is lock. This is normal. Done. Relax. Loose. बिल्कुल लूज कीजिए. सांस लीजिए. छोड़िए. रिलैक्स. सांस लीजिए. छोड़िए. ओके. If I can check foot, this right and left. Left is shortened compared to right. This is higher side. This is lower side. हल्का सा टिल्टिंग है. इसको अलाइन कर लेते हैं. रिलैक्स मैम. बस. पैर मिलाइए दोनों साथ में. सी बोथ आर इक्वल नाउ. ठीक है. इट्स बेटर. सी इट्स बोथ आर इक्वल. मैम वाटर इनटेक कितना है? ठीक है. अच्छे से लेना है आपको. यस. नी में कोई पेन आ रहा है? काफ मसल्स एंड लेग में होता है. काफ पेन करती. ओके. यहाँ रखिए.
लूज कीजिए, बिल्कुल बिल्कुल लूज कीजिए। सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, लूज कीजिए बिल्कुल, ओके, रिलैक्स, टाइट है, रिलैक्स, लूज, नेक के पीछे लाइए हाथ, रिलैक्स, लूज, ओके, लूज लूज लूज, ब्रीद इन, breathe out, breathe out, one more time, breathe in, breathe out, thrust. Give this hand, repeat sir, repeat करना है वही 150, relax, neck के पीछे लाइए हाथ, relax, loose, breathe in, breathe out, thrust. इस पे वर्क करते हैं, मेरी तरफ टर्न कीजिए आप, पिलो लगाइए, हाफ टर्न हो जाइए इस तरफ, हाँ हाफ टर्न, होल्ड दिस लेग स्ट्रेट, रिलैक्स करना है बिल्कुल बॉडी का, लूज छोड़ना है, यहाँ से लूज, breathe in, breathe out, relax, 1 second, लॉक, हैंड को लॉक करना है, नेक ये रहेगा रिलैक्स, ठीक है, दिस लेग स्ट्रेट, बिल्कुल लूज करना मैम, नेक दिस साइड, यस, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, फेस दैट साइड, बैठिए प्लीज एक बार, हाँ, रिलैक्स, दिस शोल्डर इज हाई, दिस शोल्डर इज लो, ठीक है, ये वाला शोल्डर थोड़ा सा लो आ रहा है, ये हाई आ रहा है, इसको अलाइन कर लेते हैं, यहाँ दीजिए हाथ, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, रिलैक्स, लूज, सांस लीजिए, छोड़िए, ओके, फोल्ड कीजिए इसको यहाँ, लूज छोड़िए, ओके, गिव दिस वन, लॉक हियर, लूज, ओके, रिलैक्स, यहाँ इसको लॉक रखना है, आपको इसको पीछे की तरफ लेके आऊँगा मैं, ठीक है, 1 सेकेंड, यस, लाइए पीछे, इसको पीछे लाइए, ओके, वन मोर टाइम, लाइए, थ्रस्ट, लाइए पीछे, ओके, वन मोर टाइम, लाइए पीछे, पीछे, ओके, रिलैक्स, thrust, relax, आके, ओ, मुँह खोलिए, लूज छोड़िए, लूज, one more time, relax, yes, relax, एक बार इस पे बैठना है आपको, 1 लेग दिस साइड, 1 लेग दैट साइड, फेस उस तरफ बाइक पे बैठते हैं वैसे, हाँ, पीछे आ जाइए फिर थोड़ा सा, पीछे आ जाइए, बस यहीं, ब्रीद इन, ब्रीद आउट, थ्रस्ट, हाँ, नीचे चले जाइए, नीचे उस तरफ के, ओके, यस, लूज कीजिए, लूज हैंड्स को, बस लूज, रिलैक्स, breathe in, breathe out, relax, get up. अभी कैसा लग रहा है ओवरऑल? फ्री हुआ है, फ्री हुआ है? ऐसा फील हो रहा था पहले से, मतलब जकड़ा हुआ है?
Now the joints are free. So now how much number we can give out of 10 after this? Just feel and just let me know. चेक करो आप अभी 10 में से कितना नंबर आपको लग रहा है? आउट ऑफ 10 कितना मार्क्स देंगे अभी? कितना बचा है? पहले 9.8 था, अभी कितना लग रहा है बचा? अभी तो पेन कम हो गया है। हाँ। जैसे 3 मान लीजिए। 3 है, 3 4 है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें।